दोस्तों वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे पेशेंट के बारे में जो मरने के बाद भी सांस लेते हैं। तो हम जानते हैं कि ऐसा क्या होता है वेंटिलेटर में जो पेशेंट मरने के बाद भी सांस ले रहा होता है। तो दोस्तों ये सब जानने के लिए आपको पहले ही जानने की ज़रूरत है कि वेंटिलेटर क्या होता है, वेंटिलेटर कैसे काम करता है, वेंटिलेटर किन पेशेंट के लिए बना है, कौन पेशेंट वेंटिलेटर पर रखा जाता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि हमारी सारी वीडियोस आपको अच्छी लग रही होंगी। अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं हमारे चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। दोस्तों सबसे पहला जो हमारा सवाल दिमाग में आता है वो ये आता है कि वेंटिलेटर आखिर होता क्या है। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूँ कि कभी कभी पेशेंट इतना ज़्यादा सीरियस हो जाता है कि वो सही से सांस भी नहीं ले पाता, तो पेशेंट को वेंटिलेटर पर रखा जाता है जो उसे सांस लेने में मदद करता है। पेशेंट के फेस पर आपने देखा होगा ऑक्सीजन पाइप लगा देते हैं, और ये ऑक्सीजन भी नॉर्मल ऑक्सीजन नहीं होती जो आप और हम लेते हैं, ये कंसनट्रेटेड ऑक्सीजन होती है। कंसनट्रेटेड का मतलब होता है जिसमें जो प्योर ऑक्सीजन की मात्रा होती है, जो ऑक्सीजन की वॉल्यूम होता है वो ज़्यादा होता है। दोस्तों आपके दिमाग में अब एक सवाल आ रहा होगी कंसनट्रेटेड ऑक्सीजन ही क्यों देते हैं। तो आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो इस वजह से देते हैं ताकि हमारे जो लंग्स हैं, हमारे फेफड़े हैं, उनको कम से कम मेहनत करनी पड़े। तो दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ कि मैं जो वेंटिलेटर पर पेशेंट होता है उसको ऑक्सीजन दो तरीके से दी जाती है। एक तो स्टार्ट की स्टेज होती है जिसमें पेशेंट को मास्क के थ्रू, आपने देखा होगा कि मास्क लगा होता है उसमें ऑक्सीजन लेता है। दूसरी सिचुएशन जो होती है आपने देखा होगा कभी कभी ऐसा हो जाता है कि दोस्तों लंग्स बिल्कुल ख़राब हो जाते हैं, तो उसमें क्या करता है, एक प्रोसेस होता है इंटेबुलेशन। इंटेबुलेशन में क्या होता है कि एक ऑक्सीजन पाइप होता है, वेंटिलेटर से एक पाइप आ रहा होता है जिसको डॉक्टर आपके माउथ के थ्रू आपके ट्रैकिया से जोड़ देते हैं, जिससे क्या होता है पेशेंट को उसके थ्रू उस पाइप के थ्रू ऑक्सीजन आपके लंग्स तक पहुंचाने का काम जो है यह वेंटिलेटर करता है। उसके साथ साथ जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसको भी बाहर फेंकने का काम यही करता है। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो दो पाइप वेंटिलेटर से आ रहे हैं और वो बाइंड होकर हमारे ट्रैकिया में आके जुड़ रहे हैं जो हमारे लंग्स में ऑक्सीजन सप्लाई कर रहे हैं, और यहीं से यही पाइप हमारा जो है कार्बन डाइऑक्साइड बाहर कर रहा है। एक और चीज़ मैं यहाँ पर दोस्तों ऐड करना चाहूँगा, ऐसे सिचुएशन में सिर्फ 1 से 2% लोग ही बच पाते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें कि आखिर पेशेंट कैसे मरने के बाद भी सांस लेता रहता है, तो दोस्तों जैसा मैंने आपको स्टार्ट में बताया था वेंटिलेटर का क्या काम होता है। तो कभी कभी ऐसी सिचुएशन होती है कि पेशेंट किसी और वजह से पेशेंट का हार्ट बीट करना बंद हो जाता है, पेशेंट मर जाता है, लेकिन वेंटिलेटर अपना काम करता रहता है। वेंटिलेटर ऑक्सीजन सप्लाई करता रहता है जब तक कोई आके वेंटिलेटर को बंद नहीं करता, तो इसी वजह से पेशेंट सांस लेता होता है हालांकि वो मर चुका होता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।